गर्मी के मौसम में एसी को सही तरीके से उपयोग करके आप अपने बिजली के बिल को कम कर सकते हैं। जैसे एक, अपने एसी के तापमान को सबसे अधिक सुखद स्तर पर सेट करें। हर 1 डिग्री कम करने से आपकी ऊर्जा खपत 3% से 5% तक बढ़ सकती है। 24 से 26 डिग्री सेल्सियस के बीच तापमान रखने का प्रयास करें। 2, नियमित रूप से एयर फिल्टर को साफ करें या बदलें। 3, एसी के चलते समय सभी दरवाजे और खिड़कियों को बंद रखें। 4, छत के पंखे या पोर्टेबल पंखे का उपयोग करके कमरे में ठंडी हवा को प्रवाहित करने में मदद मिलेगी। 5, ठंडे शाम या सुबह के समय एसी को बंद करें और खिड़कियों को खोलें ताकि ताजगी हवा घर के अंदर आ सके।